और याद उसकी दिला गया कोई, याद उसकी दिला गया कोई, मुझको घायल बना गया दुल्हा बता ऐसा रंगी राजा कुर्सी पे डाल के तबीयत को हरी करूंगी। अभी छोटी हूँ बालम, और अभी छोटी हूँ बालम, जवान होने गए अभी छोटी ठेकेदार साहब सामने बैठे हैं। कहते कोरस से हम काले हो गए, 10 रुपया तुम्हारे लिए हाथों हाथ इनाम आया है। और ठेकेदार जरा समझाओ उनको ऐसे नहीं, उनके लिए ऐसे नहीं। और गोरे से मैं काले पड़ गए,
हेलो चिकारी, हेलो। हेलो हेलो, क्या कि हमारे फुद्दी ठेकेदार कुल स्टोर उनकी फरमाइश रहा उनको सुना के चले। कहते हैं चुए लटकनिया का पानी जुबान पर। अच्छा। ये गाना पूरा सुनाओ। ठेकेदार सामने बैठे हैं, 10 रुपया कलम नाम। जरूर होगा, बर्दाश्त। हेलो, बुलाए नहीं कि हम पूरे पावर से पैदा हो चुके हैं। दोस्तों भाइयों, हमारी घड़ी में 10:13 होने वाला है। क्या बताएं दोस्तों भाइयों, तहालक की टाइम आ गई। चले कोई लौंडिया तलाश करे तब मजा आई। कहा बताई भैया, ये जब से भैया सन 2000 लाख गवा तब से हमारा देश तरक्की नहीं कर रहा। तरक्की का जब से घर घर सीडी टीवी मोबाइल बातें न करो। कोई अर्जेंटी काम में लागे हो, पानी भरे आल ढूंढे हुए आएगा। हेलो, हाँ भैया जाएगा, भैया जाएगा। आओ ठीक है, ठीक है। कहा उनका ठीक करें, कहो अपने ठीक करें। हाँ भैया, ये जब से पवन कुमार बप्पा हो, दिवाकर काका हो रही आएंगे। ना गाना की पता, ना डायलॉग की पता। पहले जमाने में ऐसा गाना रहे, गाना गा देती हूँ तो तबीयत खुश हो जात, गाना सुन लेती हूँ तो तबीयत खुश हो जात। पहले जमाने में कैसे गाना रहे, पहले भैया रंडी नचनिया ताल में ताल मिला के यहाँ घुंघरू बजा के भैया। लेकिन जब से भैया दिवाकर काका और पवन कुमार बप्पा हो रहे आएंगे, पहले जमाने में कैसे गीत थे जरा कीजिए। आजा मैं तो मिटा हूँ तेरी चाह में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। आजा मैं तो मिटा हूँ तेरी चाह में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। हेलो हेलो हेलो, राजेंद्र कमलेश यूट्यूब चैनल, राजेंद्र कमलेश यूट्यूब चैनल, नौटंकी राजेंद्र कमलेश नौटंकी यूट्यूब चैनल। उनके कर कमलों द्वारा 51 रुपए हमारे कन्हैया लाल जी के चरणों में अर्पण कर रहे हैं। ये रहे कन्हैया जी की वोट, कभी न लगे चोट। बोलिए साचे दरबार की। आखिरी पल है, आखिरी ताकत तू रो रही है। आखिरी पल है, आखिरी ताकत तुझे रो रही है। अब तो चलिया एक बार, आजा मैं तो मिटा हूँ तेरी चाह में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। ऐसे गीत हुआ करते थे, प्यार मोहब्बत इश्क सब बंद बंद। लेकिन जब से पवन कुमार बप्पा हो, दिवाकर काका हो रहे आएंगे, कहते हैं गोदिया में हमका लीला पिया, गोरे गोरे गाल तेरे चूतर पे मौसमी, लगाए दियो गलिया माँ हो कुरा जाती, मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। एक भैया गाना चला है, आगे से आगे से आगे से आजा जा है। यादव जी को सैया बना लीजिए, खाली यादव जी को सैया बना लो, बाकी सबका पाकिस्तान भेज दो। ऐसी ऐसी दोस्तों बातें हो जाती। अब भैया कहा बताई, चलिए कोई लौंडिया तलाश करी तब मजा आया। भैया 12 साल हो गए बम्बई कमाए गए रहन। देखिए मेरे यहाँ घर वाली कहा करती, कहा बताई भैया, आज हम जब ये नौटंकी नाचा आए भैया, तो हम सोचे न बेचारे ने हम दमापुर का हो जाए के यहाँ, तो हम भैया यहाँ एक डेब्बम पानी भरे न, और वैसी आग भैया कर भी का हमरे भैया जन है गाय ने
रामपुर में रामपुर में जन वकील साहेब जिनकी नौकरी लग उनकी कर भी खिया हम नहीं करेंगे। अब हमें नहटा मौसम अब कोई आई वही ना, जब वैसे हम भैया गिर तो देखें भैया हम जहाँ बैठे चले देखे भैया करबी से एक भैंसा निकल हमका मार डरी उठाए लौट हम धानन पिली गए भैया वैसे पछुए गए तो देखें यार भैया पछुए से धानन से भैंसा घुसा चलावती है उठाए लौटा हम पूर्व भागन जब वैसी भागन तो कहीं देखें वैसी उसने धानन से एक भैंसा चलावे हम एक ऊपर देखे ने एक आदमी सवार हमरे बड़े तेज गुस्सा लाग हम कहता हो बात पड़ी का हिंदुया कसैया भैंस तक मारे जा रहा हम कहने कहो का हिंदुया कसैया भैंस तक मारे जा रहा बड़ी गमगीन आवाज वाला चुप रहो मानो आज मैं तेरी ले लूंगा। हम कहने महाराज हमार जान न ले का तू कहाँ है हम कहने यार नौटंकी नाचे नौटंकी तू क्या करता रे हम के नौटंकी हम जो करी लगे नए नए गाना गए थे फिर दिखाई चुप रहो मानो आज मैं तेरी ले लूंगा। हम के महाराज हमारे ले हो ना हमारा लड़का बच्चा नाच हो है मेहरू आरार हो जाए ऐसा ना करे अगर मेरे तू दिल को अगर खुद कर देगा जो मानो मैं तेरी जान बख्श दूंगा। कहीं ठीक कहीं लेकिन मुझको तुझको एक गाना सुनाना पड़ेगा। गाना अब ना हुआ नंगड़िया रहे ना नगाड़ा रहे ना ढोल रहे अब भैया का करी खाली अंगूछा रहे अब भैया का करी वह धानन में हम चालू का करीब डेरन मारे हमें चालू कही देन अब गाना हमारे मनमा नहीं अब डेरन मारे हम का करी का गाय दी का ना गई अरे गोहुआ उस तरना पे अरे गोहुआ मैं तेरे गीत से बहुत प्रसन्न हूँ तुझको मानो मांगना है वो मांग लीजिए। महाराज हमका कुछ न चाहिए ये जो भैंसा तुम्हारी सींघाएं है ये बड़ी बड़ी हमका देखे बड़ी दिल लगती महाराज ये तुम्हारे भैंसा करी सींघाएं सीमेंट का यहाँ याक हो जाए कहीं मानो मैंने तुझको दिया जाना पहचाना छाए हो नाम हमारे सरबजीत भाई साहब करीमाबाद की तरफ से ये 50 रुपए का लंबा इनाम आया है और उनका कहना है भजन पूरा होना चाहिए। शुक्रिया धन्यवाद। अरे बासने छाई दुल्हा बास बरेली
चौहान खड़ेरी निवासी, और ये 50 रुपए सुनील चौहान खड़ेरी निवासी, 50 रुपए नीरज यादव खुदाईगंज। इन भाइयों ने हमारे कन्हैया जी के चरणों में 50-50 रुपए का पैसा अर्पण किया है। ये रहे कन्हैया जी की वोट, कभी न लागे चोट। बोलिए साथे। और आज हमारे किशन भाई साहब लखनऊ की ओर से ये हमारे मनोहर भैया जी के साली साहब हैं, ये 10 रुपये नामी शुक्रिया। हेलो हेलो। ये आगे हमारे सुंदरलाल यादव, ये जी हाँ। सुंदरलाल यादव कदवा की तरफ से 10 रुपए कलम इनाम आया है। गाना की फरमाइश से किसना किसना बोल प्यारे मन की आंखें खोल प्यारे, और किसना किसना बोले प्यारे मन की आंखें बोले प्यारे, अरे माल मेरा चेहरा दम पे दम मारे, दम पे दम मारे। दम पे दम मारे। हेलो। ये आगे हमारे बजरंग हबीदा की तरफ से 10 रुपए कलम इनाम आया है और उनकी फरमाइश है कहीं लौंडिया तलाश करें, मिलते मिलते ने साली कोई कुतिया पकड़ के काम चलाएंगे। हेलो स्टॉप। हेलो। ये आगे हमारे हमारे कमलेश भाई साहब बाबापुर की तरफ से 151 रुपया हमारे कन्हैया के चरणों में अर्पण करे। शुक्रिया है। अरे ये सही, ये स्टेरिंग नहीं सही, जैसे खाता पड़ी तैसे भर लगा हुआ है। टीट टीट। सरकार ने 2 रास्ते बनाए, बच्ची उल्लू की पट्टी नवापुर की बताइए। एक कच्ची एक पक्की। ये कच्ची छोड़ के पक्की में कैसे घुस गई? ये तुझे नहीं मालूम है कि मैं तेजी रफ्तार से ऐसी रहा 30 स्पीड में थे। घरे रहना 80-90 का, इसीलिए अच्छा। दरोगा में छाती फाटा 80-90। और का अरे तुम्हारा मुंह हाई जा खाए ले मुंह न चबा। कहे का होगा 80-90 की स्पीड है तुम्हारे मुंह, पहले मुंह देखो। आप देखी नहीं। हेलो।
हेलो घर मालिक भाई साहब, अगर हमारी आवाज सुनते हैं, कानों कान आवाज आ रहे हैं, तो एक बाल्टी 80-90 की स्पीड में आ रहे थे। ये तुझे नहीं मालूम है, तेरी कच्ची सड़क फिसल ही। अच्छा फिसल ही। हाँ, हाँ और मैं आखिरी नंबर में आ रहा। अच्छा क्या हुआ? तेरी पक्की में घुस गया तो क्या हो गया? अरे पापा एक्सीडेंट हो गया है। एक्सीडेंट हो गया? और क्या, मोरी दोनों फूट गई। क्या तुम्हारी दोनों फूट गई? हाँ अरे बल्ब की बत्तियां, मतलब बल्ब की बत्तियां हाँ मारुति की फ्यूज हो गई। फ्यूज हो गई है। अरे दादा, तुम क्यों मरे जा रहे हो? पेट्रोल टंकी फट गई। क्या पेट्रोल टंकी? हाँ, अरे ये पेट्रोल टंकी तुम्हारी कितने की आती है? या पेट्रोल टंकी हमारा 4200 की। ए, जब मैं अपना बता रही तभी तुम बताते हो। तब तक कितनी जमाना बिगड़ा देखी तब। मेरा नुकसान हुआ है, क्या नुकसान होगा? मेरी स्टीयरिंग फेल हो गई है। हमारे धुरन चूरी पेर गए। अब ठेला खड़ा धड़ा रहा, लोट नहीं उठा रहा। कहाँ? इनका उठाओ 12 बंकी धनो खर्च रहा ले चलो। क्यों? माल धरवा टन करो। ये बता, तो नुकसान कितने का हुआ है? 1800 का। 1800। और 4200 जोड़ मिलाओ, फिर मेरा पूरा 6000। ठहरो, 18, 42 ये सब मिला करके 300 हुआ है। 1800 4200 पढ़ी लिखी नहीं पा। कैसे हुआ? देखिए 42 में के 2 डाल दो, पूरे 20 हो गए। जी हाँ। और 4000 वैसे किधर? हट। एक काम है, मैं बताती हूँ। बोलिए। तुम अपना सही लो, मैं अपना सही लेती हूँ। नहीं, तुमका अपन कहा हो सहाओ, लेकिन गंगा अपन न सही है। तुम्हार जत्ता बना हो ता काट ले, बाकी जत्ता बचा हो। अरे यार, मुझे मालूम पड़ता है तुम किसी वस्ताद के लड़के हो। तो हमको मालूम पड़ता कोई रंडी की लड़की है। हाँ यार, मेरी जुबान गड़बड़ है। तुम्हारी जुबान गलत है। जी हाँ। चलो अभी हम 2 मिनट में अपने मकान ले चलो, 2 मिनट में सही करो। चलो फिर। पटकी पटका तो नहीं चलाओ, ये खड़ंजा भमका पटकाओ या कोई साले ताने दादा भागे आदि रफ्ता। अरे भी करनी पड़ती है। तो 3 बार तरह से बोलो। चलो बोलो। ढेरियम बार फरफरा को, ढेरियम बार फरफरा को, ढेरियम बार। अरे यार, ये तो बहुत आसान है, ये परसों बताया था। चलो उधर खड़े हो। कोठरियम बाप फरफरा, कोठरियम बाप फरफरा, कोठरियम बाप फरफरा। बाप ने तोरी बुआ फरफरा। हम कहे कोठरियम बार फरफरा, वो कहे कोठरियम बाप फरफरा। ए, आता जाता है। आते जाता के मतलब न कहा। हाँ। हाँ, आने जाने का मतलब ये है, क्या? दोहा दादरा कव्वाली ठुमरी ये बहुत कम गाते हैं। हाँ। लेकिन टाइम खिलाफ हो रहा। मुझे मालूम पड़ता है तुम किसी वस्ताद के लड़के हो। जी। मैंने सुना है तुम बिरहा गा लेते हो। बिरहा? हाँ। अरे उल्टा से ही मालूम है। चलो सुनाओ यार। हमारे गुरुजी का है बिरहा ये। हाँ मैं जानती मेरी हूँ। उस्ताद का। अगर हमारा बिरहा होगा तो तुम्हारे पैर के घुंघरू बजेंगे। बिल्कुल बिल्कुल। शुरू हो जाओ। सुनो। तो सुनो सज्जना सब मेरे भाई, बिरहा तुम्हें सुनाता हूँ। तुम रहत कहा नींदनपुर में। हाँ। अच्छी बात है। सुनो, अब हमारा बिरहा तुम सुनो। हाँ बोलो।
तो नवरे माँ सुख से पली ससुरे निवड़ता पानी बूटी मार पीती अच्छा। हाँ चलो बताओ। बिन ब्याह है या बिन गौने गगन